नमस्कार। वर्मा फैमिली किचन ब्लॉग एंड ब्यूटी में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे छुहारे का दूध। छुहारे सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसकी तासीर काफ़ी गर्म होती है। इसको दूध के साथ खाना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसे दूध में उबालकर खाने से काफ़ी बीमारियां ठीक होती हैं। शरीर में कैल्शियम की कमी से हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं, जैसे कि कई कई तरह की समस्या हो जाती है। ऐसे में छुहारे का दूध काफ़ी सारे फ़ायदे देता है, जैसे सर्दी, जुखाम, खांसी, कफ की शिकायत, बलगम की बीमारी काफ़ी हद तक आराम देता है। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं छुहारे का दूध। हम यहाँ पे गैस जला लेंगे पहले। और हमें दूध के लिए बर्तन ऐसा लेना है मोटे तले का, ताकि हम दूध पकाए तो बर्तन में दूध जले ना। और यहाँ पे हमने 1 गिलास पानी लिया है। 1 गिलास और लेंगे और आधा गिलास लेंगे। टोटल 2.5 गिलास पानी लेंगे और 2.5 गिलास दूध लेंगे। दूध पानी हमें दोनों बराबर मात्रा में लेना है। ये देखिए 2.5 गिलास दूध हो गया, 2.5 गिलास पानी हो गया। हमने दोनों बराबर लिया है। दूध गर्म होता है जब तक हम छुहारे साफ कर लेते हैं। हम इसे इमाम दस्ते में कूटेंगे। और ये थोड़ा ताकत का काम होता है। बीच बीच में दूध को भी चलाते रहेंगे कि हमने दूध और पानी दोनों मिक्स किया है तो दूध फट ना जाए। इसलिए दूध में अच्छा उबाल आएगा जब तक हम दूध को ऐसे ही पकाएंगे बिना छुहारे का, और बीच बीच में चलाते रहेंगे। और छुहारे बड़े सख्त होते हैं, उन्हें अच्छे से कूटना पड़ता है जब जाके उनके बीज निकलते हैं। और ये देखिए दूध में उबाल अच्छे से आ गया है। और अब हमने गैस को धीमी कर दी है। धीमी आंच पर दूध पकाएंगे। ये देखिए हमने सारे छुहारे इमाम दस्ते में कूट कर एक प्लेट में निकाल लिए। अब हम इन्हें साफ़ करेंगे। बीच बीच में दूध को भी चलाते रहेंगे। और ये देखिए छुहारे के अंदर इस प्रकार के बीज आते हैं और बीज बड़े सख्त रहते हैं और उसके ऊपर इस तरह का रहता है। तो ये दोनों हमें छुहारे में से निकालना पड़ता है। अगर हमने छुहारे साफ़ करते वक्त बीज और ये इस तरह का ये निकलता है, इस पे ध्यान नहीं दिया हमने, अगर ये दूध में चले गया छुहारे के साथ में, जिस टाइम में आप दूध पियोगे तो ये दांत के नीचे आएगा और दांत में तकलीफ़ हो जाएगी। इसलिए हमें इसे अच्छे से साफ़ करना है। ये देखिए कितना सारा इसमें निकला है, बीज निकले हैं। और ये देखिए इस प्रकार के निकले। ये दांत में तो नहीं तकलीफ़ देते, लेकिन ये हमारे दूध पीते टाइम हलक में चपक जाते हैं। तो इसीलिए इन्हें अच्छे से साफ़ करेंगे। और दूध में देखिए कितना अच्छा उबाल आ गया है। अब हम सारे छुहारों को डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे।
हमने दूध, पानी, छुहारे अच्छे उबल गए एक बार, और हम इसे ढक के पकाएंगे और ढकेंगे ऐसे ढक्कन से जिससे कि थोड़ा दिखे, नहीं तो हम पूरा पैक कर देंगे। दूध में उबाल आएगा, उफान आएगा, दूध गिरेगा, गैस गंदा हो जाएगा। तो इसलिए हम थोड़ा खुला छोड़ेंगे ढक्कन से ताकि दूध में उबाल आए तो दूध गिरे ना और वो भाप में पकती रहे। अब हम ये ढक्कन बहुत गर्म हो गया होगा तो हम इसे संडासी से नीचे उतार लेंगे और फिर हम आराम से दूध को चलाएंगे, क्योंकि दूध बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसे हम ध्यान से करेंगे। अब हम दूध को ढक देंगे और ढककर पकाएंगे, और दूध को हम बीच बीच में चेक भी करते रहेंगे, नहीं तो छुहारे और दूध नीचे से लगने का डर रहेगा। और ये देखिए दूध अच्छी से पक चुका है। हमने 2.5 गिलास पानी, 2.5 गिलास दूध, तो इसमें पानी कहीं से कहीं तक नहीं दिख रहा है। अगर हम पूरे 5 गिलास दूध ले लेते तो वो रबड़ी जैसा हो जाता, वो छुहारे का दूध नहीं हो जाता, वो रबड़ी हो जाती। तो इसलिए हमने इसमें 2.5 गिलास पानी डाला था ताकि छुहारे अच्छे से पक जाएं। और यहाँ देखिए कितने अच्छे से पक चुके हैं छुहारे। अब हम इन्हें गिलास में, देखिए ये हमने 5 गिलास लिया था तो ये छुहारे, दूध सब मिला के ये 2 गिलास हो गए हैं। ये देखिए, तो आप भी बनाइए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप लाइक कीजिए, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। लाइक से आपका सपोर्ट मिलता है कि आपको वीडियो पसंद है, तो आप लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।